ड्रायर आया है लेकिन सबसे ओरिजिनल क्वालिटी में और सबसे तेज वाला, सही है। ठीक है। इसकी ये चेक करें, स्विच 3 पिन वाला है, सही है। बिल्कुल। और इसकी वजन भी बहुत है और ये इसके साथ अपना डब्बा है। जी। इसकी स्पीड बहुत ज्यादा है, सही है। गर्म हवा भी करेगा और ये ठंडी हवा भी करेगा, सही है। दोनों किस्म की काम करते हैं ये। और उसके अलावा इसमें स्पीड भी आपको मिल जाएगा, सही है। इसको अच्छा। मैं इधर लगाता हूँ स्विच पे, फिर इसकी ठीक स्पीड है। आप खुद चेक करेंगे कितना तेज इसकी स्पीड है, सही है। ये चेक करें नाज़रीन आप लोगों के सामने। ये हो गया ऑन। हाँ बिल्कुल। ये इसकी सबसे तेज वाला स्पीड है, ये चेक करो। वाह। बहुत तेज स्पीड है इसकी। जबरदस्त। और ये इसकी ठंडी हवा है। जी। अगर गर्म लगाने ये बटन दबाए, सिंपली गर्म हवा देगा। ये अच्छा। चेक करें, ये इसकी गर्म हवा है। तो जबरदस्त। ये इसकी हवा चेक करें कितना तेज है मेरा, ये वाकई देखें। तेज है। बहुत तेज हवा है इसकी, सही है। अच्छा, जी। उसके अलावा इसकी स्पीड है, ये देखें। 3 नंबर स्पीड सबसे ज्यादा। ये फिर 2 नंबर स्पीड, सही है। और ये फिर 1 नंबर स्पीड। जी। अभी स्लो हो गए ठीक और है। अभी ऑफ, सही। यहाँ से हवा चेंज करते हैं। ठीक तो है। ये बहुत जबरदस्त क्वालिटी का हेयर ड्रायर हमारे पास आए हैं। रेट मिलने वाले सिर्फ 4,000 रुपये। ठीक है। ओरिजिनल के रेट 4,000 रुपये। डिलीवरी पूरे पाकिस्तान में है, कैश ऑन डिलीवरी है। व्हाट्सएप नंबर है 0313 9799 190।